कैरियर चेंज रिस्की नहीं है, रैंडम कैरियर चेंज रिस्की होता है। 30 के बाद इम्पल्सिव डिसीजन महंगा पड़ता है। इसलिए रिजाइन करने से पहले 3 चीजों का ऑनेस्टली चेक करो। पहली बात, जो फील्ड में तुम जाना चाहते हो उसमें मार्केट तुम्हें पैसा देने को रेडी है कि नहीं चेक करो। इंटरेस्ट अलग होता है और मार्केट रेडी स्किल अलग होता है। दूसरी चीज, 6 मंथ का एक्सपेंस सेफ है कि नहीं चेक करो। कैरियर स्विच का रियल स्ट्रेस जॉब का नहीं होता है, मंथली कैश फ्लो का होता है। और तीसरी बात, क्या तुम बिगनर बनने को रेडी हो? टाइटल लूज करना सबसे अनकंफर्टेबल पार्ट होता है। इसलिए अगर शिफ्ट करना है, पहले 30 दिन स्किल टेस्ट करो, अगले 30 दिन सेविंग स्ट्रॉन्ग करो, लास्ट 30 दिन कैरियर ट्रांजिशन पर प्लान करो। कैरियर लीप नहीं होता है, ट्रांजिशन होता है, याद रखना। तो नेक्स्ट टाइम जब भी कैरियर स्विच करने के लिए आप चाहते हो तो ये बातों का ध्यान रखिए। थैंक यू।